ऐसे किचन दुनिया लाइफ के हैक्स 3 जो ऐसे आपकी टिप्स मम्मी जो को आपको काफी शायद ही पसंद पता आएंगे। होंगे। नंबर 1, अगर आपको बचे हुए तेल को बोतल में डालने में दिक्कत होती है आज तो आप इस आपसे उसे वीडियो के स्टिक के माध्यम से सहारे डालना, तेल बाहर नहीं गिरेगा। नंबर 2, अगर चीज को काटते वक्त वो चाकू से चिपक जाता है तो उस पे टिश्यू पेपर रखकर काटो, फिर वो नहीं चिपकेगा। नंबर 3, अगर रोटी बेलते वक्त बेलन से आटा चिपक जाता है तो आप आटे के ऊपर पन्नी रखकर पेलो या फिर थोड़ा सूखा आटा छिड़क कर पेलो, फिर नहीं चिपकेगा। नंबर 4, अगर चावल पकाते वक्त कुछ ज्यादा गीला हो जाए तो उस पे ब्रेड रखकर ढक देना, सारा पानी ब्रेड सोख लेगा।